मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर श्वेता आज आप लोग के लिए कुछ मेडिसिन लाई हूँ एलर्जी के लिए। जो जिस वैसे पेशेंट्स के लिए जो बहुत ज़्यादा छींकते हैं, उन्हें बार बार छींकें आती हैं। वैसे छींक आना एक आम समस्या है, लेकिन बार बार होना ये सही नहीं है। इसके लिए आपको डॉक्टर से कंसल्ट लेना होगा। हमारे होम्योपैथ में 2 होम्योपैथिक मेडिसिन है। काली बैक्रोम 30, इसे आप 2 ड्रॉप्स 3 टाइम्स लीजिए। और दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है एलियम सेपर 30, इसे 2 ड्रॉप्स 3 टाइम्स लीजिए। वैसे और एक एक्यूप्रेशर पॉइंट है, आप उसे दबा सकते हैं। इस पॉइंट्स को ऐसे ऐसे दबाइए, बहुत आराम मिलेगा इसमें। और साथ में ये होम्योपैथिक मेडिसिन लीजिए। वेरी इफेक्टिव एंड वेरी गुड। कीप हेल्दी एंड सेफ। थैंक यू।